हेलो एवरीवन, मेरा नाम है नासिर और आप सभी का स्वागत है एनआर हिंदी चैनल पे। तो दोस्तों, आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है यार, इतनी मेहनत से वीडियो बनाता हूँ और आप लोग लाइक नहीं करते यार। तो दोस्तों, आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक कर दिया करो और हमारे चैनल पे नए हो तो प्लीज़ दोस्तों, आप लोगों से हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है, सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। और दोस्तों, साथ ही साथ एक बेल आइकन आएगा, बेल आइकन को दबाकर ऑल कर देना। तो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा एरोप्लेन मोड के बारे में। दोस्तों, एरोप्लेन मोड तो सभी के मोबाइल में होता है। तो क्या जानते हो आप, एरोप्लेन में एक ऐसा खुफिया राज है जिसके बारे में शायद ही कोई लोग जानते हैं। मैं आज आपको उसी खुफिया राज के बारे में बताऊंगा। दोस्तों, एरोप्लेन मोड को आप ऑन भी कर देते हो फिर भी आपका नेट चलता रहेगा। वो कैसे, मैं आपको बताता हूँ। तो मैं यहाँ पे एरोप्लेन मोड को ऑन कर देता हूँ। ऑन करने के बाद दोस्तों, आपको जाना है सेटिंग में। तो मैं यहाँ पे सेटिंग पे क्लिक कर देता हूँ। सेटिंग पे क्लिक करने के बाद दोस्तों, आपको जाना है अबाउट फ़ोन में। मैं यहाँ पे अबाउट फ़ोन पे क्लिक कर दूँगा। अबाउट फ़ोन पे क्लिक करने के बाद दोस्तों, यहाँ पे नीचे की तरफ आपको इंटरनल स्टोरेज मिल जाएगा। इंटरनल स्टोरेज पे दोस्तों आपको 5 टाइम क्लिक करना है। 5 बार यानी कि आपको क्लिक करना है इंटरनल स्टोरेज पे। तो मैं यहाँ पे 5 बार इंटरनल स्टोरेज पे क्लिक कर देता हूँ। इंटरनल स्टोरेज पे 5 बार क्लिक करने के बाद दोस्तों, फिर कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने आएगा, फ़ोन 1 और फ़ोन 2। तो मैं यहाँ पे फ़ोन 1 पे क्लिक कर देता हूँ। फ़ोन 1 पे क्लिक करने के बाद दोस्तों, फिर से आपको नीचे की तरफ थोड़ा आना है स्क्रॉल करके। उसके बाद दोस्तों, यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिख जाएगा, टर्न ऑन रेडियो। टर्न ऑन रेडियो को आपको ऑन कर देना है। मेरे में पहले ही से ऑन है, तो आप में अगर ऑफ होगा तो आप इसको ऑन कर लेना। तो ऑन करने के बाद दोस्तों, आपको बैक आ जाना है। अब मैं आपको इंटरनेट चला कर दिखाता हूँ कि मेरा इंटरनेट चल रहा है या नहीं चल रहा। तो मैं यहाँ पे नेट चला कर दिखा दूँगा। मैं यहाँ पे अपना टिकटॉक को ऑन करके देखता हूँ टिकटॉक चल रहा है या नहीं चल रहा है। मैं यहाँ पे टिकटॉक को ऑन कर लिया, थोड़ा टाइम लग रहा है। तो देखिए दोस्तों, मेरा टिकटॉक चल रहा है, इसका मतलब नेट चल रहा है। अभी भी देखिए, मेरा एरोप्लेन मोड अभी भी ऑन ही है। ऊपर में देखिए एरोप्लेन का निशान बना हुआ है। तो आप भी कोशिश करके देखो, आपका भी चलेगा। तो दोस्तों, आपसे फिर से मुलाकात होगी एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।